आप लोग अपनी व्यवस्था से लैस हो जाइए, आगे का फैसला हम लोग बोलेरो तय करेंगे। भैया जी, स्कॉर्पियो खड़ी करके इससे कहे जा रहे हैं? ग्रामीण क्षेत्रों में जितनी भी गैर कानूनी गतिविधियां होती हैं, सब में अपनी अहम भूमिका दर्ज करवाती है महिंद्रा बोलेरो। ये होती तो 7 सीटर है, लेकिन आप 15 से 20 लोग इसमें आराम से बैठा सकते हैं। कंपनी ने इसे ऑफ रोडिंग करने के लिए नहीं बनाया है, लेकिन आप खेते मेड़े चाहे जहां हला दीजिए, चीरते हुए निकल जाएगी। और शादी विवाह जैसे अवसरों पर अपनी संख्या बल के द्वारा अपनी तगड़ी भूमिका दर्ज करवाती है महिंद्रा बोलेरो। और पीढ़ियों तक नाम हो जाता है कि फलाने के बारात में 17 बोलेरो गए रही। ਚੱਲਦੇ ਰਿਪੀਟ